और बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट आसूची पुणी एक लघुचाप आसंता 23 रु भयंकर रूप मयूरभंज बालेश्वर निश्चिंत हेब बन्या कहले एसआरसी पुणी राज्य को बड़ बन्या भय कहले एसआरसी सेपटे आसंता 23 रु 25 तारिख जाए राज्य में भीषण वर्षा पवन 27 रु पुणी एक लघुचाप राज्य में बात्या भय। हेलो फ्रेंड्स मु सत्य आपण देखुछंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेबे याको नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज रो वीडियो रे आपण माने जानि परिबे तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करे सहित अलगा सांग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल रे नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे राज्य रे बन्या स्थिति को नै एसआरसी प्रतिक्रिया रखिछंती मयूरभंज और बालेश्वर बन्या निश्चित हेबा नै एसआरसी प्रदीप जेना दृढ़ोक्ति बढ़ाई एसआरसी कहवा अनुଯାयी मयूरभंज बालेश्वर और केन्दुझर में प्रबल वर्षा होइछे तेबे झारखंड मध्य प्रबल रु अति प्रबल वर्षा होइछे तेणु सुवर्णरेखा अविभावक निश्चित बन्या हेबो बोली से कहते। बर्तमान गालुडीह ब्यारेज रे 16टी गेट खोला रही फल प्राय 5 लाख क्यूसेक बन्या पानी आसुची तेणु यही जिले में बन्यार प्रकोप टिके अधिक रही एसआरसी छड़ा बन्या प्रशासन पक्षर समस्त पदक्षेप निया बेले 58टी अतिरिक्त रेस्क्यू टीम मयूरभंज और बालेश्वर जिला को पठा जाइए। दाना बांधुची आउ एक लघुचाप आसंता 23 रे बंगोपसागर सृष्टि हेब घूर्णिबलय परवर्ती 24 घंटे लघुचाप रूप नेबा संभव रही यार प्रभाव में पुणी राज्य में बड़ वर्षा हेबार संभव रही सक्रिय मौसुमी ट्रफ लाइन प्रभाव में वर्षार परिमाण बढ़िबो प्रबल वर्षा पाई बालेश्वर केन्दुझर और मयूरभंज जिला को येलो अलर्ट जारी कर जाइछि। सेहि भली 23 तारिख 24 तारिख और 25 तारिख में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा रही उपकूल और अभ्यंतरीण दक्षिण ओडिशा रे प्रबल वर्षिब एने सतर्क सूचना जारी करिछि आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पवन बहिब प्रबल वर्षिब 24 रे बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक पुरी जगतसिंहपुर खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति मयूरभंज केन्दुझर ढेंकानाल कंधमाल कलाहांडी और रायगड़ा को वज्रपात नहीं सतर्क सूचना दि जाइछि। सेहिपरि 25 रे वज्रपात जनित वर्षा नहीं 14 जिला को सतर्क सूचना करा जाइछि। एथिसहित पवन वेग 70 रु 80 किलोमीटर रही पारे बोली पूर्व सूचना मिली तेबे सतर्क रुहंतु एवं सावधान रुहंतु। एथिला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं नुआ अपडेट तेबे आगु को आगामी लेटेस्ट अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी हेरंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आगामी एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।